एक घने जंगल में एक नन्ही सी चिड़िया रहती थी। उसका नाम चिनचिन था। चिनचिन बहुत मेहनती और ईमानदार थी। वह हर सुबह सवेरे उठती, दाने तलाश करती और अपनी माँ के लिए खाना लाती। एक दिन चिनचिन नदी के किनारे दाने चुन रही थी कि उसे पानी में एक चमकती हुई चीज नजर आई। वह नजदीक गई तो देखा कि वह एक सोने की अंगूठी थी। चिनचिन ने सोचा, यह किसी की कीमती चीज है, मुझे इसे अपने पास नहीं रखना चाहिए। उसी वक्त एक बूढ़ा आदमी रोता हुआ वहां आया। उसकी आंखों में आंसू थे। उसने कहा, हाय मेरी अंगूठी, वह नदी में गिर गई है। चिनचिन तुरंत बोली, दादाजी, क्या आपकी अंगूठी ऐसी है? और उसने चोंच से अंगूठी निकालकर दिखा दी। बूढ़ा आदमी बहुत खुश हुआ। उसने कहा, बेटी, तुमने मेरी बहुत कीमती चीज वापस की है। ये लो इनाम के तौर पर सोने के सिक्के। चिनचिन ने सर हिलाया और कहा, नहीं दादा जान, मैं इनाम नहीं लूंगी। किसी की चीज वापस करना मेरा फर्ज था। यह सुनकर बूढ़ा आदमी मुस्कुराया। वह दरअसल एक जादूगर था। उसने खुश होकर चिनचिन को दुआ दी और कहा, तुम हमेशा खुश रहोगी क्योंकि ईमानदारी सबसे बड़ी दौलत है। उस दिन के बाद चिनचिन और उसके परिवार को कभी भूख नहीं लगी। जंगल के सभी जानवर चिनचिन का सम्मान करने लगे।